अल्लाह ताला ने खाने काबा की हिफाजत के लिए सभी परिंदों को छोड़कर सिर्फ अबाबील को ही क्यों भेजा? आइए जानते हैं। अल्लाह ताला ने खाने काबा की हिफाजत के लिए सभी परिंदों को छोड़कर सिर्फ अबाबील को ही इसलिए भेजा क्योंकि अबाबील 10 महीनों तक बगैर जमीन पर उतरे उड़ सकता है। अबाबील दुनिया का अकेला ऐसा परिंदा है जो उड़ते वक्त हवा में ही सो सकता है। अबाबील हवा में कुछ देर पर हिलाने के बाद उड़ता चला जाता है। अबाबील 20 साल तक जिंदा रह सकता है। अबाबील हवा में ही अपनी खुराक खा लेता है। अबाबील 14,000 किलोमीटर बगैर रुके उड़ सकता है। माशाअल्लाह। अगर आपको मालूमात अच्छी लगी तो वीडियो को अपने दोस्तों के साथ